दोस्तों, रोजाना कबड्डी की नई वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल कबड्डी मैक्स अभी सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को लाजमी दबा लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको बआसानी दस्तयाब हो सके। पक्के मेंबर हो। अल्लाह अकबर। अजकल पाकिस्तान च तुम कबड्डियां का वेदे हो शौकीन हो, पर चौधरी सोहेल गोंदल भी एक अपना मकाम रखता। जिले मंडी की शान है, फखरे कश्मीर। तबीयत राजी है गोंदल वास्ते भी एक बार जोरदार ताड़ी मारो। हाफिजाबाद आए मेहमान निवास हो, जोरदार ताड़ियां। NFC ट्राला थले कल्टस 5000 रुपया कामी जट सईदे का कौड़ी से लगा है। जे गोंदल जफा करेगा तो 5000 रुपया लगेगी, तो जेड़े खुले ने हिसाब को नहीं। गोंदल साहब एक मिनट, चौधरी सोहेल पट्टी साहब बरादरी किनों प्यारी नहीं। देखो चिड़िया गांव में गोंदल जफा करे 5000, कोई करेगा तो रेट काटे, पर लगेगा बड़ा गोंदला 10,000 रुपया पक्का लगा है। नहीं कामी तू रेट बढ़ाई जाना, कामी जट है ना, मैं तेन बता छड़ना है। 5 ठीक है, 5000 कामी जट का, 5000 रुपया चौधरी अंसर यकूब गोंदल साहब का, खुले वाला साहब बात होगा। शुरू करो जी, बिस्मिल्लाह। सदके गोंदल उत्ते वड्डियां गड्डियां अल्लाह बन तोबा। आज ट्राले तारे पारे ने चौधरी अंसर यकूब गोंदल साहब की तरफ ममलिक 5,000 रुपये नगद जी। गोंदल चौधरी अंसर यकूब गोंदल कोट गाजी उन्होंने तरफ ममलिक 5,000 रुपये नगद। अगे आओ जी, कौन सा अगे आओ। कामी साहब की तरफ ममलिक 5,000 रुपये नगद। जोरदार ताड़ियां यार। से पीछे बोल रहे कहते हैं ऐसे चाहिए भी।